ये लो वीडियो बनाओ। मम्मी अभी ट्रेन आने वाली है। यो नहीं सही पापा के तो बना ले वीडियो। अंकल जी खड़े उनका भी बना ले एक वीडियो। मेरा जब मैं आता हूँ ना तिलकनी की मेरा अपने गाँव या कहीं भी ये पानी बोतल वाले पानी क्योंकि पानी ही गड़बड़ करता है। पानी बहुत ट्रेन को देर हो गई। पाउस आ आ आ आ आ ट्रेन इज कमिंग नाउ।